हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं मसालेदार चाय। सबसे पहले हम 1 कप पानी लेंगे, इसको भगोने में डाल देंगे। फिर इसमें हम चाय पत्ती डालेंगे। पत्ती को हम अच्छे से उबाल लेंगे और इसमें हम मसाले डाल देंगे, लौंग, इलायची, सौंफ, और ये है हमने डाला है दालचीनी, और ये है हमारी तुलसी। और अब हम इन सारे मसालों को अच्छे से उबाल लेंगे। और ये मसालेदार चाय है, ये एक बार ज़रूर ट्राई करना इसको, क्योंकि अगर आपका गला ख़राब है या ठंड लगी हुई है तो ये मसालेदार चाय आप ज़रूर बनाना। उसके बाद हम इसमें चीनी डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। आपको ज़्यादा मीठा चाहिए तो ज़्यादा चीनी डाल लेना, कम चाहिए तो कम डाल लेना। अब इसको हम थोड़ी देर के लिए उबलने देंगे। हमारी चाय अच्छे से उबल गई है। अब हम इसमें 1 कप दूध डालेंगे। ये हमारी चाय अच्छे से उबल चुकी है। हम अब इसे कुछ समय के लिए से ही उफान आने देंगे। ये हमारी मसालेदार चाय बनकर तैयार हो गई है। ये आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगी। अगर आपको ठंड लगी हो तो आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई करना। धन्यवाद।